The area related to circles, a topic of class 10 and very useful topic for competitive examinations, that is area related to circles. And today we are going to calculate the area of combination of plane figures. When combination of figures are given, then how to calculate area? We will start with simpler questions. Number 1, find the circumference of the incircle of a square of side 14 cm. A circle is made inside a square, right? We need to find the circumference of that circle. Let's draw the figure. Since given that side of a square is 14 cm, so any incircle that is made inside the square, the diameter of incircle will also be the side of a square, that is 14 cm. So from this, radius of incircle is 7 cm and circumference of incircle is 2 pi r. 2 into 22 by 7 into 7, that is 44 cm square. Second question, find the area of the shaded region. This shaded region is known as segment. This shaded region is known as segment. Here we are given radius 3 cm. Angle subtended at the center is 90 degree. We need to find the area of segment. Formula for area of segment is pi r square theta by 360 degree. Minus half r square sine theta. We have the value of r, that is 3, theta, that is 90. Substitute kar dete hain. Sine 90 ki value we know that 1 hoti hai. Solve kiya to area aa gaya 18 by 7 centimeter square. We can further solve it if we want it in decimal. Approximately 2.57 centimeter square is the answer. So this is the area of segment. These are two basic examples. We will take some more examples in it. Now question number 3. The radius of a circular park is 3.5 meter. A 1.4 meter wide footpath is made all around the park. Find the area of footpath. Ek circular park diya hua hai jiski radius hai 3.5 meter. इसके चारों तरफ हमने एक और फुटपाथ बनाया जिसकी विड्थ है 1.4 मीटर की. मुझे उस फुटपाथ का एरिया चाहिए. तो बेसिकली अगर हम यहां देखें तो दो सर्कल बन रहे हैं, एक स्मॉलर सर्कल और एक बिगर सर्कल. स्मॉलर सर्कल की रेडियस को अगर मैंने r1 अज्यूम किया तो वो है 3.5 मीटर और बिगर सर्कल की रेडियस को r2 लूं तो वो है 3.5 प्लस 1.4 दैट इज 4.9 मीटर. नाउ मुझे चाहिए एरिया ऑफ फुटपाथ. Area of footpath will be area of bigger circle minus area of smaller circle. Bigger circle में से smaller circle का area minus करेंगे तो pi r2 square minus pi r1 square. r2 है 4.9, r1 है 3.5. अब यहां कुछ बच्चे इसको directly solve करते हैं. नहीं करना चाहिए. आपने सीखा है a square minus b square को होता है a plus b into a minus b. इस तरह से सॉल्व कीजिए सो आपकी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी एंड द आंसर इज 3969.6 मीटर स्क्वायर. बहुत अच्छा क्वेश्चन है. फोर्थ क्वेश्चन, फाइंड द एरिया ऑफ लार्जेस्ट स्क्वायर दैट कैन बी मेड इनटू अ सर्कल ऑफ रेडियस 8 सेंटीमीटर. 8 सेंटीमीटर रेडियस के एक सर्कल में जो ग्रेटेस्ट स्क्वायर में बना सकता हूं उसका एरिया क्या होगा. ऑलवेज ध्यान रखिए किसी भी सर्कल में जो ग्रेटेस्ट स्क्वायर हम बनाते हैं उस स्क्वायर का डायगोनल सर्कल के डायमीटर के इक्वल होगा, क्योंकि किसी भी स्क्वायर में डायगोनल सबसे बड़ी लेंथ होती है और किसी भी सर्कल में सबसे बड़ी लेंथ डायमीटर होती है. इसलिए ग्रेटेस्ट स्क्वायर का डायगोनल डायमीटर ऑफ सर्कल के इक्वल होगा. तो नाउ मैं ऐसा अज्यूम करूं कि स्क्वायर का साइड ए है तो उसका डायगोनल मेरे को मिलेगा रूट टू ए, सिंस ये 90 डिग्री होता है. अब अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी डायगोनल ऑफ ग्रेटेस्ट स्क्वायर इज इक्वल टू डायमीटर ऑफ सर्कल, मतलब ए रूट टू 16 के इक्वल आ गया तो मुझे साइड मिल गई 16 बाय रूट टू. तो एरिया होता है साइड का स्क्वायर 16 बाय रूट टू का स्क्वायर, 128 सेंटीमीटर स्क्वायर. सो दिस वॉज अगेन अ वेरी वेरी गुड क्वेश्चन.
take another question. In the given figure, ABMC is a quadrant of a circle of radius 14 cm and a semicircle is drawn with BC as diameter. Find the area of shaded region. ABMC एक सर्कल का क्वाड्रेंट है, फिर BC को डायमीटर लेके हमने एक सेमी सर्कल ड्रॉ किया, मुझे इस शेडेड रीजन का एरिया चाहिए। सबसे पहले आप देखिए AB और AC क्वाड्रेंट है, मतलब राइट एंगल है इन दोनों के बीच में, मतलब ABC एक राइट एंगल ट्राइंगल है। मेरे पास AB पड़ा है, AC पड़ा है, तो मैं राइट एंगल ट्राइंगल मीन पाइथागोरस थ्योरम यूज करके BC ला सकता हूं। AB स्क्वायर प्लस AC स्क्वायर इज BC स्क्वायर, तो BC स्क्वायर इज 14 स्क्वायर प्लस 14 स्क्वायर, सो BC इज 14√2। तो मुझे BC मिल गई। BC क्या है? मेरे सेमी सर्कल का डायमीटर है, तो सेमी सर्कल की रेडियस इसकी हाफ हो जाएगी। नाउ शेडेड एरिया क्या है? एरिया ऑफ सेमी सर्कल माइनस एरिया ऑफ सेगमेंट, ये मेरा सेगमेंट है पूरा, तो मैं सेमी सर्कल में से सेगमेंट माइनस करूंगा, तो एरिया ऑफ सेमी सर्कल मैंने लिखा पाई आर वन स्क्वायर बाय टू माइनस एरिया ऑफ सेगमेंट। क्या होता है? सेक्टर के एरिया में से ट्राइंगल माइनस कर दो, पाई आर टू स्क्वायर थीटा बाय 360 माइनस हाफ आर टू स्क्वायर साइन थीटा। यहाँ आर वन क्या है? मैंने अज्यूम किया रेडियस ऑफ सेमी सर्कल है, वो आ जाएगी 14√2 बाय टू, दैट इज 7√2। एंड आर टू है रेडियस ऑफ आर्क, वो ऑलरेडी 14 गिवन है। फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करके कैंसिलेशन करके वी कैन गेट द वैल्यू ऑफ 252 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये सारा पोर्शन मुझे सॉल्व नहीं करना चाहिए, यू कैन डू इट वेरी इजीली। तो दिस वॉज अनदर वेरी ब्यूटिफुल क्वेश्चन। नाउ इन दिस क्वेश्चन 8, इन द गिवन फिगर एबी इज डायमीटर, एसी इज 6 सेंटीमीटर, बीसी इज 8 सेंटीमीटर, फाइंड द शेडेड रीजन। हमारे को एसी गिवन है 6 सेंटीमीटर, बीसी गिवन है 8 सेंटीमीटर और मुझे शेडेड रीजन चाहिए। वेरी क्लियरली गिवन है कि एबी जो डायमीटर है तो एंगल एसीबी 90 डिग्री होगा। एसीबी इज 90 डिग्री सिंस एबी इज डायमीटर। नाउ एसी 6 है, बीसी 8 है, तो ट्राइंगल एबीसी से राइट एंगल ट्राइंगल है, तो बाय पाइथागोरस थ्योरम आई कैन फाइंड एबी स्क्वायर, दैट इज एसी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर, तो एबी आ गया 10 सेंटीमीटर। नाउ शेडेड एरिया क्या है? एरिया ऑफ सर्कल माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल। एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल है हाफ बेस इंटू हाइट, दैट इज हाफ 6 इंटू 8 और यहाँ 22/7 इंटू 5 इंटू 5। सॉल्व किया, वी गेट द रिजल्ट 7.64 सेंटीमीटर स्क्वायर। द बेसिक थिंग इज टू फाइंड एबी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन द गिवन फिगर रेडियस ऑफ सेमी सर्कल इज 7 सेंटीमीटर, फाइंड द एरिया ऑफ सर्कल ड्रॉन इनसाइड द सेमी सर्कल। इसके अंदर जो मैंने बनाया इसका एरिया चाहिए। बाय फिगर इट इज वेरी क्लियर, जो हमारे सेमी सर्कल की रेडियस है वो इस सर्कल का डायमीटर है, तो शेडेड एरिया है एरिया ऑफ सर्कल और इसका डायमीटर है 7 सेंटीमीटर, तो रेडियस आ जाएगी 7/2 और एरिया आ जाएगा पाई आर स्क्वायर, दैट इज 22/7 इंटू 7/2 इंटू 7/2। एरिया इज 77/2 सेंटीमीटर स्क्वायर, दैट इज 38.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। वेरी गुड एग्जाम्पल्स। सो दीज वर सम एग्जाम्पल्स ऑन क्वेश्चंस ऑफ एरिया ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर्स। वी विल सॉल्व मोर क्वेश्चंस इन आवर नेक्स्ट वीडियोस। आई होप यू लाइक द वीडियो। इफ यू लाइक द वीडियो शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल टू गेट मोर एंड मोर वीडियोज लाइक दिस। थैंक यू, हैव अ ग्रेट डे।